हेलो दोस्त, मैं हूँ प्रहलाद। 4 डेज तो टाइमिंग मिलाना है। जैसे कि देख रहे हो, अभी हमने टाइमिंग लगाया हुआ है। यहाँ पे मार्क है, हमने यहाँ पे मार्क किया हुआ है। और इस साइड में इसकी यहाँ जैसे दिख रहा है, इसके अंदर एक छोटा साइन है, मार्क है। लेकिन हमने आप कलर किया हुआ है। इस साइड में आपको दिखेगा यहाँ पे, तो इसके अंदर एक मार्क है। दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे अंदर ये जो दिख रहा है साइन आपको, ये साइन यहाँ पे मार्क है। इस साइन पे लगाना है। इसके अंदर साइन दिख रहा है, इसके अंदर यहाँ पे ये यहाँ पे हमने कलर किया हुआ है, तो यहाँ पे लगाना है। दूसरा छोटे चैन का यहाँ पे हमने पहले इंस्टॉल कर दिया हुआ है। और यहाँ पे भी सेम मार्किंग, देखिए यहाँ पे है। ये जो हल्का साइन दिख रहा है अंदर, जो साइन है ये मार्क है। और सेम बैक साइड में भी यहाँ पे है, हमने मार्क किया हुआ है। ये हल्का मार्क किया हुआ है। इसके अंदर सेम ये जो दिख रहा है अंदर ये साइन है। यहाँ पे लगाना है। हमने पहले इंस्टॉल कर लिया हुआ है इसको। और कुछ ये लाइनर से चेंज किया है इसको। अभी ये जो लाइनर आता है, अभी ये रिप्लेस पार्ट आता है। इसको आप देख लो, पहले का पार्ट ये है। यहाँ पे इस तरीके से लगता है, इस तरीके से। लेकिन अभी इसका रिप्लेस पार्ट ये आता है। इसका रिप्लेस पार्ट है। अभी न्यू मॉडल में रिप्लेस पार्ट कंपनी ने ये दिया हुआ है। पहले ये था, यहाँ पे ऐसा लगता है। अभी ये रिप्लेस चेंज हुआ है। और ये जो है ये सेम है, ये सेम आता है। उसके बाद में यहाँ पे टाइमिंग चेन भी रखा हुआ है। टाइमिंग चेन है, ये रिप्लेस किया हुआ है। इसको अभी इधर का भी टाइमिंग मैं आपको बताता हूँ। हाँ तो दोस्त, जैसे कि अभी देख रहे हो आप, टाइमिंग लगाना है। यहाँ पे मार्किंग है। ये मार्किंग के बाद में यहाँ से तरीके से लेना है। यहाँ पे यहाँ पे क्रैंक शाफ्ट पे बस यहाँ पे मार्किंग है। यहाँ पे एक साइन है छोटा, हमने इसे कलर किया हुआ है। और यहाँ पे इसे आप देख रहे हो, यहाँ पे है, तो यहाँ पे लगाना है। और इस जगह पे मार्क है इस तरीके से दोस्त। अभी यहाँ पे टेंशनर लगा देना है। और यहाँ पे हमने पहले भी आपको बताया है, यहाँ पे हल्का एक साइन है, हमने कलर किया हुआ है। और सेम इसी के पोजीशन में यहाँ से आप देखेंगे, यहाँ से इसी के पोजीशन में, तो यहाँ पे है ये जो हमने कलर किया हुआ है। इसके अंदर एक साइन है यहाँ पे। और इसी के पोजीशन में अंदर इस बाजू छोटा चैन है जो यहाँ पे है। यहाँ पे आप देख रहे हो, ये हमने मार्क किया हुआ है डॉट। और उसके बाद में यहाँ पे जो बैक साइड में है,
हमने यहाँ पे ये जो है ना, हमने यहाँ पे मार्क किया हुआ है। इसके अंदर ये जो आपको दिख रहा है, ये अंदर ये जो दिख रहा है यहाँ पे मार्क है, साइन है। और सेम यहाँ पे भी आपको जो दिख रहा है यहाँ पे है। इस तरीके से दोस्त टाइमिंग आप लगा सकते हो। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।